रेडमी का फ़ोन है, इसमें ना चार्जिंग की प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है, तो हम कैसे इसको रिपेयर करते हैं मैं बता रहा हूँ आपको इसके बारे में। सबसे पहले इसको खोलेंगे, तो खोलने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम सिम ट्रे निकालेंगे। सिम ट्रे निकाल लिया, इसके बाद हम इसको खोलेंगे। इसको ओपनर है, ओपनर इसको हमने इसको खोल दिया। और हमें पता है कि सिर्फ हमको जैक ही चेंज करना है, तो हम चाहेंगे तो इसको भी हम खोल सकते हैं, लेकिन हमको चार्जिंग जैक की प्रॉब्लम है। हमें पता है चाहे जैक चेंज करना है, तो क्या करेंगे, हम सिर्फ इसी को खोलेंगे। इसके लिए मैं इस सारे स्क्रू में खोल लेता हूँ मैं। मैंने खोल लिया। इसको खोलने के बाद इस ट्यूजर के सहारे से इसको हम हल्का सा पुश करेंगे, तो हम ऊपर का कवर निकल जाएगा। ये कवर निकल गया, उसके बाद फिर मैं ये FPC निकालेंगे, फिर RF केबल को निकालेंगे। उसके बाद फिर क्या करेंगे, हम इस सिम आपका ये सब PCB है, इसको निकालेंगे। ये निकालने के बाद हम जैक चेंज करेंगे। अब बताता हूँ जैक चेंज कैसे होता है। हीट देंगे यहाँ पे। हीट देने के बाद यहाँ पे इस जैक को हम निकालेंगे। ये जैक हमारा ये निकल गया है। अब इसको हम आयरन से साफ कर लेंगे अपना। तो दोस्तों ये देखो कि हमने चार्जिंग जैक लगा दिया है, ये देख सकते हो। तो इसको ला के चेक करते हैं। ठीक है, अब आप देख सकते हो कि ये हमारा फ़ोन चार्ज होना शुरू हो गया है। तो इस तरह हम अपने चार्जिंग जैक को कैसे हम रिपेयर करेंगे वो आपको आज पता चला होगा। और हमारा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट किया करें। थैंक यू।